सो एवरीवन से ओनली 7 स्टूडेंट्स आप प्रेजेंट। बीएससी नर्सिंग सेकेंड ईयर ओनली 7 स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट, प्लीज राइट योर नेम्स ऑन द लाइव चैट। वो वाला प्रेजेंट दोज ओनली विल गेट द अटेंडेंस। Okay, these 7 to 11 students, how many students are present there? Only those will get attendance in this particular class. Okay, so please write your names and tell anyone who is not here to join the class. We'll start by where we left tomorrow. Okay. We were studying roots of administration. In that we have studied we have started from the central root, then comes its advantages and disadvantages, parental root, and parental root is anything which is not enteral, means which is not given by mouth is called as parental root. It can by means of intramuscular, intravenous or subcutaneous, putting it to the tissues, directly to the tissues with slow absorption. Okay. Subcutaneous, dermocelastic, intramusculars, its advantages, we have all read this. We have all, if you have any question, please ask now. Okay, so we'll start today from transmucosal was left. So we'll start from, other than that, these two were also left from the transdermal root. That is induction and prolysis. We have read the advantages of the transdermal route. Its duration of action is prolonged, provide constant plasma levels, and patient compliance is good. Compliance means that it reacts towards the problem, means that the therapeutic effect we want to gain from the particular drug, its compliance is good. So that are the advantages of transdermal route, and that there is one thing that was from the adhesive unit. Adhesive unit was that the patches we stick on the hands or the belly or the area where we have to give the pain relief or any medication that bring the effect for the therapeutic use. Then other comes the induction. In this route, the adapt into the skin and it gets absorbed to produce systemic effect. Systemic means whole when the drug affect to the whole body. So in this method we do what we like ointment we use, the pain ointment we use, that is for the local effect. Sometimes some drugs are there which brings the systemic effect, that you rub at a particular area and it's about the effect in your whole body, that is called injection. The drug and that it gets absorbed through skin, layers of skin, and then finally it's go to the blood and bring about systemic changes in your body. Okay, then comes the ionophoresis. In this process, galvanic current is used for bringing about penetration of lipid insoluble drugs into the tissues where its action is required. Example, salicylates, fluoride, ionophoresis is used to treatment of dental hypersensitivities. आइनोफोरेसिस इसमें क्या करता है कि गैल्वेनिक करंट का यूज करके डीपर पेनिट्रेशन करते हैं मेडिकेशन का, जो कि लिपिड इंसॉल्युबल ड्रग्स होती हैं। कुछ जो ड्रग्स होती हैं वो आप डायरेक्टली डिसॉल्व नहीं होती माउथ में, और वो वहाँ से ट्रांसडर्मली या फिर आपके स्किन के थ्रू या फिर
आपके म्यूकोसल मेम्ब्रेन के थ्रू एब्जॉर्ब नहीं हो सकते, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, वो लिपिड इंसॉल्युबल होती है, इस वजह से उनका डीपर टिश्यूज में सीधे उनको इंजेक्ट किया जाता है गैल्वेनिक करंट के थ्रू। ये मेनली डेंटल प्रोसीजर्स जितने होते हैं उसमें एक यूज किया जाता है फ्लोराइड आयनोफोरोसिस का डेंटल ट्रीटमेंट में हाइपर सेंसिटिविटी के लिए, तो उसमें ये मेथड यूज होता है आयनोफोरोसिस। जेट इंजेक्शन हमने कल पढ़ा ही था कैसे वो एक गन के थ्रू आप ड्रग इंसर्ट करते हैं, एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग्स अक्रॉस द लेयर्स ऑफ द स्किन, और वो अलग अलग लेयर्स ऑफ द स्किन के थ्रू होते हुए फाइनली बॉडी में एब्जॉर्ब होती है। अब लास्ट हम मेथड पढ़ेंगे ट्रांसम्यूकोसल रूट, ट्रांसम्यूकोसल रूट जो कि होता है म्यूकस मेम्ब्रेन्स के थ्रू। म्यूकस मेम्ब्रेन कहाँ कहाँ है हमारे बॉडी में, आपका ओरल कैविटी हो गई, रेक्टल कैविटी हो गई, वजाइनल कैविटी हो गई, ये सब म्यूकस मेम्ब्रेन है जिसके अंदर हम कोई भी ड्रग इंसर्ट करके उसका सिस्टमिक इफेक्ट ला सकते हैं। इट इंक्लूड्स सब लिंगुअल, नेजल भी है, नेजल भी आपका नेजल रूट जो है वो पूरा म्यूकोसल रूट है, तो वहाँ पर इनके थ्रू वहाँ पर स्मॉल स्मॉल कैपिलरीज होती हैं जिसके थ्रू वो ड्रग जो होती है वो एब्जॉर्ब हो जाती है उसके अंदर। नेजल रूट है, रेक्टल रूट है, वजाइनल भी होता है, इसमें लिखा नहीं है प्रेजेंटेशन। सबलिंगुअल में क्या करते हैं, हेयर द टैबलेट और पैलेट कंटेनिंग द ड्रग इज प्लेस अंडर द टंग एंड द ड्रग इज एब्जॉर्ब अक्रॉस द सबलिंगुअल म्यूकोसल, एग्जाम्पल नाइट्रोग्लिसरिन, निफेडिपिन एंड आइबुप्रोफेन, ब्रूफोनिफेन सॉरी आइबुप्रोफेन। तो ये टैबलेट जो होती है कहाँ रखा जाता है, टंग के बीनीथ रखा जाता है, और ये डिजोल्व होके जो म्यूकोसल मेम्ब्रेन होती है स्मॉल कैपिलरीज में पास होके फिर आर्टरीज एंड वेन्स में जाके आपके पूरी बॉडी में सिस्टमिक इफेक्ट लाती है। ये इसमें कौन सा यूज होती है, मेनली जो सबसे फेमस है वो है नाइट्रिन टैबलेट्स। जब भी एंजाइना पेन होना शुरू होता है तो 5-5 मिनट्स के इंटरवल पे पेशेंट इनकी टैबलेट्स देते हैं, कहाँ और उसको क्या कहते हैं कि वो अपने टंग के बीनीथ रखे और उसको डिजॉल्व होने दे स्लोली, उसको आपको ड्रिंक नहीं मतलब खाना नहीं होता उस टैबलेट को, उसको वहीं पे पैलेट के नीचे रखे रहना है और वो वहीं से डिजॉल्व होकर आपके बॉडी को लाएगी। इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं, एब्जॉर्प्शन रैपिड होता है विद इन मिनट्स, द ड्रग रीचेज द सर्कुलेशन, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म इज अवॉइडेड। फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म किसमें हो रहा था, एंट्रल लूप में, मैंने पहले बताया लिवर में, लिवर में उसका फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म हो जाता है जिसकी वजह से ड्रग का कंप्लीट इफेक्ट डिजायरेबल इफेक्ट नहीं बन पाता। तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म अवॉइड हो जाता है क्यों, क्योंकि सीधे ये सर्कुलेशन में जाता है। आफ्टर द डिजायर्ड इफेक्ट इज ऑब्टेन द ड्रग कैन स्पैट आउट टू अवॉइड, जैसे ही आपको डिजायर्ड इफेक्ट मिल गया है आप ड्रग को बाहर निकाल सकते हैं अपने मंथ से, तो जिससे कि जैसे अगर एडवर्स इफेक्ट आने लगे कोई भी ड्रग के, जैसे रिएक्शन होना शुरू हो गया या जो भी आपको थेरेप्यूटिक इफेक्ट तक जो ड्रग आप तो उसके बाद आप उसको रिलीज कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, बकल अल्सरेशन के आने का, जो बकल म्यूकोसा है उसमें आपके अल्सर हो सकते हैं, ये डिसएडवांटेज है इसका। अगला है नेजल, नेजल आपने देखा होगा वो नेजल स्प्रेज जो आती हैं वो नेजल रूट के थ्रू दी जाती हैं। ड्रग्स कैन बी एडमिनिस्टर्ड ऑट्रिबिन नेजल स्प्रे, आपने सुना होगा बहुत फेमस एड्स भी आते रहते हैं उसको, तो इसमें क्या होता है कि ड्रग्स कैन बी एडमिनिस्टर्ड थ्रू नेजल रूट, एग्जाम्पल सिटोसिन स्प्रे, ऑक्सीमेटाजोलिन, ब्यूनोसोनिडिन एंड ऑफ एलर्जिक राइनाइटिस। इसमें जो एलर्जिक कॉज करती हैं एलर्जी को ट्रीट करने वाली जो ड्रग्स हैं वो दे सकते हैं, ऑक्सीटोसिन आते हैं कुछ मदर्स को दिए जाते हैं डिलीवरी इंड्यूस करवाने के, एसीटामेटाजोलिन ये भी एक टाइप ऑफ ड्रग है जो कि हम नेजल रूट के थ्रू देते हैं। अगला आता है रेक्टल, रेक्टल क्या होता है, आपके रेक्टल म्यूकोसा के थ्रू एनस के थ्रू जो मेडिसिन होती है वो इंसर्ट की जाती है और रेक्टम में डिसॉल्व हो जाती है और डिसॉल्व होकर आपके ब्लड कैपिलरीज में जाके सिस्टम में कैफे करवाती है। रेक्टम हैज रिच ब्लड सप्लाई एंड ड्रग्स कैन अक्रॉस द रेक्टल म्यूकोसा टू बी एब्जॉर्ब फॉर सिस्टमिक इफेक्ट। ओके, ड्रग्स ड्रॉप फ्रॉम द अपर पार्ट ऑफ द रेक्टम आर कैरीड बाय द सुपीरियर हेमोरॉइड टू द पोर्टल सर्कुलेशन, एग्जाम्पल एंडोमेथाजिन, क्लोप्रोमासिन एंड डाइजेपाम रेक्टली। तो
इसमें एक डिसएडवांटेज क्या होता है कि इसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म हो सकता है अगर आपका जो ड्रग है रेक्टम के अपर पार्ट में इंसर्ट की गई है, तो उससे क्या होगा कि पौधे को फिर कहाँ जाएगी, सुपीरियर हेमरॉइडल वेन के थ्रू पोर्टल सर्कुलेशन। पोर्टल से जो लिवर जो सारे जितना हमारा इंटेस्टाइन से वेन्स कैरी होके वो जाती है लिवर के थ्रू। मेटाबॉलिज्म होता है अलग अलग प्रोटीन्स कार्बोहाइड्रेट फैट्स मिनरल्स का, तो वहाँ पे आपकी ड्रग भी वहाँ पे उसका मेटाबॉलिज्म हो सकता है। तो ये सारी ड्रग्स जो होती हैं हम दे सकते हैं, एंडोप्रोटेक्टिन हो गया, डाइजापाम हो गया, ये लिटरली दिया जाता है। इसके एडवांटेजेस क्या है, गैस्ट्रिक इरिटेशन अवॉइड हो जाती है जो कि स्टमक कॉज होती है, वो सारी हम चीज़ें अवॉइड कर सकते हैं। कैन बी एडमिनिस्टर्ड बाई अनस्किल्ड पर्सन, यूजफुल इन जीरियाट्रिक पेशेंट एंड अदर्स विद वॉमिटिंग एंड दोज अनेबल टू स्वॉलो, जो स्वॉलो नहीं कर सकते और जीरियाट्रिक पेशेंट्स हैं उनमें हम ये दे सकते हैं। डिसएडवांटेजेस क्या है इसके, इरिटेशन ऑफ द रेक्टम कैन अकर, मे बी इररेगुलर एंड अनप्रडिक्टेबल। अगर पेशेंट के एनिमा दिया जा रहा है तो जो होगा वो अनप्रडिक्टेबल और इररेगुलर हो सकता है, क्योंकि क्या होगा कि जो पेशेंट होगा अगर उसने स्टूल पास आउट कर दिया तो हम नहीं पता लगा सकते और कितना बॉडी के अंदर गई है, तो ये एक इसका डिसएडवांटेज है। ठीक है, एनिमा इज द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग इन लिक्विड फॉर्म। एनिमा आपको पता होगा क्या होता है, समझा देता हूँ। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग इन लिक्विड फॉर्म इनटू द रेक्टम, एनिमा में भी इवैक्यूएंट और रिटेंशन एनिमा, दो टाइप के एनिमा होते हैं। कोई भी अगर लिक्विड फॉर्म में कोई हम ड्रग अपन को थ्रू दे रहे हैं उसको हम एनिमा कहते हैं। अब इट कैन बी ऑफ टू टाइप्स, इवैक्यूएंट एंड रिटेंशन एनिमा। इवैक्यूएंट एनिमा वो होता है जो कि जैसे इंसर्ट कर जितना फ्लूइड जा रहा है उतना फिर वो वापस भी आता रहता है। रिटेंशन एनिमा क्या है कि उसको उस पर्टिकुलर फ्लूइड को तो इंसर्ट करने के बाद वहाँ पे उसको थोड़ी देर रोक के रखा जाता है, उसके बाद फिर क्यूब डाल के निकाला जाता है। तो इन ऑर्डर टू एम्प्टी, इवैक्यूएंट एनिमा क्या है, इन ऑर्डर टू एम्प्टी द बबल अबाउट 600 ml ऑफ सोप वाटर इज एडमिनिस्टर्ड पर रेक्टम, इट इज गिवन प्रायर टू सर्जरीज, ऑब्स्ट्रक्टिव प्रोसीजर एंड एग्जामिनेशन ऑफ गट। इन सारे प्रोसीजर्स में जब कोई सर्जरी होनी होती है, कोई ऑब्स्ट्रक्टिकल प्रोसीजर होना होता है, तो एम्प्टी करने के लिए बावल को हम इवैक्यूएंट एनिमा देते हैं, इसमें सोप वाटर एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है। और ये जैसे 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 जितना इंसर्ट करते जाते हो वो साइमल्टेनियसली चलता भी रहता है। रिटेंशन एनिमा में क्या करता है कि द ड्रग इज एडमिनिस्टर्ड विद अबाउट 100 ml ऑफ फ्लूइड्स एंड इज रिटेन्ड इन द रेक्टम फॉर लोकल एक्शन, एग्जाम्पल प्रेडनिसोलोन एनिमा एंड इन अल्सरेटिव कोलाइटिस। रिटेंशन एनिमा में एक कोई थेरेप्यूटिक इफेक्ट प्रोवाइड कराने के लिए हम एनिमा देते हैं। इसमें जो फ्लूइड होता है, जो ड्रग होती है, उसको वहाँ पे थोड़ी देर के लिए वेट किया जाता है, रोक के रखा जाता है। इसी में हम 100 ml दे रहे हैं और वहाँ पे हम कितना दे रहे थे 600 ml, और 100 ml देते हैं और फिर वहाँ पे वो थोड़ी देर स्टे करता है, फिर वो एब्जॉर्ब हो जाता है जितना होना होता है, उसके बाद उसको रिमूव कर दिया जाता है फॉर लोकल एक्शन। जैसा एग्जाम्पल इसका है प्रेडनिसोलोन एनिमा फॉर अल्सरेटिव कोलाइटिस में हम देते हैं। प्रेडनिसोलोन एक ड्रग है। टॉपिकल, टॉपिकल क्या होता है, ड्रग्स में भी अप्लाइड ऑन द स्किन, इसके बारे में तो हम बात कर चुके हैं। एक्शन ऑफ द ऑइंटमेंट क्रीम जेल, ये आपका ट्रांस उसमें ही आती है, ट्रांसपोजल में। अब अगली बात करते हैं हम स्पेशल ड्रग डिलीवरी सिस्टम। स्पेशल ड्रग डिल है कुछ, किसी का कोई क्वेश्चन अभी तक ट्रांस म्यूकोसल ट्रांस म्यूकोसल में क्वेश्चन हो तो अभी पूछते हुए चलिए। कोई क्वेश्चन नहीं, आगे बढ़े। ओके, फिर हम आगे बढ़ते हैं। कोई क्वेश्चन नहीं है तो अब बात करते हैं स्पेशल ड्रग डिलीवरी सिस्टम। In order to improve the drug delivery, to prolong duration of action and improve patient compliance, special drug delivery systems are used. Some of such systems are OCUSER, transdermal adhesive unit, prodrug osmotic pumps, computerized pumps, and methods using
मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज हैं लाइक कैरियर्स। अब ये कुछ एक्सेप्शंस हैं जो नॉर्मल ड्रग रूट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं, उसके अलावा कुछ स्पेशल ड्रग डिलीवरी सिस्टम भी होते हैं जो कि आपको जानना ज़रूरी है। इनमें से पहला है होता है ऑक्सर्ट। ऑक्सर्ट में क्या करता है, इट इज़ अ सिस्टम ऑफ थिन एलिप्टिकल यूनिट्स दैट कंटेन्स द ड्रग रिजर्वायर विच स्लोली रिलीज द ड्रग बाय डिफ्यूजन। पाइलोकार्पिन ऑक्सर्ट इज यूज इन ग्लूकोमा स्पेस अंडर द लिड एट पाइलोकार्पिन फॉर 7 days। इसमें क्या करते हैं कि लिड के अंदर ड्रग को रखते हैं और उसी में पेशेंट को रखते हैं और वो धीमे धीमे जो होती है ड्रग वो एब्जॉर्ब होती रहती है पेशेंट में डिफ्यूजन के थ्रू। प्रोजेस्टेरॉन क्या होता है, इट इज इंसर्टेड इनटू द यूट्रस वेयर इट डिलीवर्स द प्रोजेस्टेरॉन कंस्टेंटली फॉर 1 year। प्रोजेस्टेरॉन ये आपके फैमिली प्लानिंग में यूज की जाती है। ये एक इंट्रायूट्राइन डिवाइस होता है और इसमें क्या करते हैं कि ये वजाइनली इंसर्ट कर दी जाती है और ये धीमे धीमे क्या प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन भी रिलीज करती रहती है जिसकी वजह से जो प्रेगनेंसी होती है वो सस्टेन नहीं रह पाती। प्लस ये आपको हार्मोनल अगर थेरेपी देनी है तो उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। ट्रांसडर्मल एडहेसिव यूनिट्स हमने बताया था जो पैचेस जैसे होते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। प्रोड्रग्स इन इनएक्टिव फॉर्म ऑफ ड्रग विच गेट्स मेटाबोलाइज टू द एक्टिव डेरिवेटिव इन द बॉडी, एग्जाम्पल डोपामाइन डज नॉट क्रॉस द ब्लड ब्रेन बैरियर बट लिवोडोपा अ प्रो ड्रग क्रॉसेस द ब्लड ब्रेन बैरियर एंड इज कन्वर्टेड टू डोपामाइन। तो अगर जैसे इसमें क्या करते हैं कि एक प्रो ड्रग के फॉर्म में एक ड्रग पैचेस के थ्रू इंसर्ट कराई जाती है, जैसे अगर हमें ब्रेन में डोपामिन पहुंचाना है तो डायरेक्टली अगर हम डोपामिन देंगे तो वो ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस नहीं करेगा, इसीलिए एक प्रो ड्रग दिया जाता है जो कि उसका प्रिमिटिव फॉर्म होता है, उसका नाम होता है लिवोडोपा। वो एक प्रो ड्रग होता है और वो ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस कर सकता है। जैसे वो ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करता है, जैसे ब्लड के अंदर वो जाता है, वो कन्वर्ट हो जाता है डोपामिन में वाया CNS। तो ये एक मेथड होता है प्रोडक्ट के थ्रू या ट्रांसडर्मल एडहेसिव यूनिट्स के थ्रू। ऑस्मोटिक पंप्स आर स्मॉल टैबलेट्स। अब दूसरा आता है इसमें एक और होता है ऑस्मोटिक पंप। ऑस्मोटिक पंप्स आर स्मॉल टैबलेट शेप यूनिट्स कंटेनिंग द ड्रग एंड एन ऑस्मोटिक सब्सटेंस इन टू डिफरेंट चेंबर्स। द टैबलेट स्वॉलोड एंड रीचेस द गट, वाटर एंटर इनटू द टैबलेट थ्रू द सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन एंड द ऑस्मोटिक लेयर स्वेल्स एंड पुशेस द ड्रग स्लोली। ये क्या होती है, कैप्सूल टाइप की होती है, इनमें दो मेम्ब्रेन्स बनी रहती हैं। ये एक स्पेशलाइज ड्रग होती है, ये ऑस्मोसिस के वाया इसका रिलीज होता रहता है धीमे धीमे, जैसे ही गट के बाद जैसे आप पानी पीते हो और ये गट में जाती है और फिर क्या होता है सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन के थ्रू ऑस्मोसिस शुरू होता है, वो स्वेल होके जो ड्रग होती है स्लोली उसका रिलीज होता रहता है। तो ये एक ऑस्मोटिक पंप के थ्रू भी एक मेथड होता है, स्पेशलाइज मेथड होता है ड्रग डिलीवरी का। ऐसे ही बहुत सारे हैं, कंप्यूटराइज मिनिएचर पंप्स हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज हैं, लाइपोसोम हैं, इनमें एंटीबॉडीज का यूज़ किया जाता है सीधे इंटरवेनस इन्फ्यूजन करा के ट्यूमर के अगेंस्ट वर्क करने के लिए। कंप्यूटराइज मिनिएचर पंप्स होते हैं कि जैसे आजकल आ रहे हैं कुछ कंप्यूटराइज मिनिएचर पंप्स जो कि इंसुलिन आपके बॉडी में इंसर्ट करते रहते हैं, जितनी आपको रिक्वायरमेंट हो वो आपके टेस्ट करते रहेंगे बॉडी में, आपके लगा दिया जाएगा एक पर्टिकुलर, जैसे अगर मान लीजिए पेट में लगा दिया गया या फिर हैंड में, लेफ्ट हैंड या राइट हैंड में कहीं पर भी जहाँ पे सब ठीक लगता है वहाँ लगा दिया गया डॉक्टर के अकॉर्डिंग, और फिर वो क्या करेगा धीमे धीमे ब्लड से डिटेक्ट करता रहेगा कि आपकी ब्लड शुगर कितनी है, और फिर वो आपको पता नहीं चलेगा, और फिर वो उसको डिटेक्ट करके कि कितनी अमाउंट ऑफ आपके ब्लड शुगर, उस हिसाब से उसमें पंप लगा होता है कंप्यूटराइज, वो कैलकुलेट करके कि कितनी इंसुलिन आपको देनी है वो इंसर्ट कर देगा इंट्रामस्कुलर ये सब देने से। तो आजकल ये नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं ड्रग एडमिनिस्टर कराने के लिए। अब नर्सेज रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती हैं कोई भी ड्रग एडमिनिस्टर करने के लिए, तो सबसे पहला क्या है rights, ensure the correct drug administration and their right route and their right dose। जितने भी rights होते हैं इसमें तो सारे rights नहीं दे रखे हैं, आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या rights होते हैं drug administration के। right dose नहीं, first ये तो होता है right patient, okay, then right drug, then right dose, right route और
राइट आपका डॉक्यूमेंटेशन, ये 5 राइट्स होते हैं ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के, ये आप अच्छे से लिख लीजिए, आपके बुक में दे रखा होगा, इसमें सारे राइट्स नहीं दे रखे मुझे लग रहा है। 5 राइट्स क्या क्या हो गए, पहला क्या हुआ आपका राइट पेशेंट, एंड देन राइट ड्रग, राइट डोज, राइट रूट, एंड देन राइट डॉक्यूमेंटेशन। आपको डॉक्यूमेंट भी करना है कि आपने कौन सी ड्रग दी, कितने डोज में दी और कब दी, एंड राइट टाइमिंग ऑल्सो, इसमें ये भी आता है। 6 राइट्स होते हैं। History of allergy should be taken particularly before parenteral administration of the drug. कोई भी अगर आप parenteral administration करने वाले हैं किसी drug का, तो आपको पहले allergy की history लेनी पड़ेगी कि इस ये particular drug आपको पहले कभी दी गई है, अगर नहीं दी गई है तो आप उसका allergy test करोगे, और अगर आपको दी गई थी तो कुछ allergic reaction हुए थे कि नहीं, ये सारी history आपको patient से लेनी चाहिए कोई भी parenteral drug administration के लिए। Monitor the adverse effects. एडवर्स इफेक्ट्स आपको मॉनिटर करने हैं किसी भी ड्रग के, अगर एक होता है साइड इफेक्ट्स और होते हैं एडवर्स इफेक्ट्स। साइड इफेक्ट्स अगर पेशेंट के आ रहे हैं तो इट्स अ नॉर्मल थिंग, अगर वो साइड इफेक्ट्स एडवर्स होते चले जा रहे हैं, अगर वो बहुत ज़्यादा अनबेरेबल या फिर ऐसे लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन रही है, तब आपको तुरंत डॉक्टर को इन्फॉर्म करना और जो भी ड्रग वो चल रही है उसका इन्फ्यूजन या फिर उसको तुरंत स्टॉप करना है। The drug should be kept in a safe place पर रखनी चाहिए। Check the prescription, drug label and patient name before the administration of the drug. Prescription आपको देखना पड़ेगा कि डॉक्टर ने क्या प्रिस्क्रिप्शन लिखा है, कि डोज कितनी है, फ्रीक्वेंसी कितनी है और टाइम क्या है इस ड्रग को देने का। फिर ड्रग लेबल जो भी चेक करना है कि ड्रग आपने एक्सपायर्ड ड्रग लगा दी और पेशेंट के कोई सीरियस इफेक्ट हो गया या पेशेंट की डेथ हो गई तो दे कैन सू यू, because it's your responsibility to check the expiry of the drug before giving it to the patient. And then the patient name, सबसे पहला काम होता है देखने का कि अगर जो भी आप ड्रग आपको पूछना है कि प्रिस्क्रिप्शन पेपर पर देखना है कि क्या नाम है पेशेंट का, एंड देन आपको चेक उसको पेशेंट को आस्क करना है कि आपका नाम क्या है, वो आपको वर्बली बताएगा कि इसका नाम ये है। देन आपको फाइल में भी चेक करना है कि हाँ इसका नाम ये है, नंबर ये है, अब हम इसको ड्रग दे सकते हैं। बहुत बहुत सजग रहने की ज़रूरत है जब भी आप ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, क्योंकि इट कैन कॉज सीरियस एडवर्स इफेक्ट इफ गिवन टू द रॉन्ग पेशेंट। ओके, इतने में कोई कंफ्यूजन? नर्सिंग इसमें गैल्वेनिक करंट यूज किया जाता है, या आप उसमें देखोगे क्या कहते हैं डेंटल प्रोसीजर्स जब होते हैं ना, तो जो म्यूकोसल मेम्ब्रेन होती है, इनसॉल्युबल जो ड्रग्स होती है, जितनी भी आप सब लिंगुअली आपको ड्रग देते हो वो लिपिड सॉल्युबल होती है, वो आराम से आपके म्यूकोसल मेम्ब्रेन से डीप टिश्यूज में चली जाती है और वहाँ से फिर एब्जॉर्ब हो जाती है। पर म्यूकोसल मेम्ब्रेन के अंदर वहाँ से उसका एब्जॉर्प्शन होता है डीपर टिश्यूज में और फिर सिस्टमिक इफेक्ट आता है। इसके एग्जाम्पल फ्लोराइड आयनोटोफ्लोरेसिस है, ये डेंटल प्रोसीजर्स में यूज होता है स्पेशली हाइपर सेंसिटिविटी। ओके, आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही अपनी, किसको आवाज नहीं आ रही? आवाज तो है, आवाज नहीं आ रही। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर समझ में आ गया ना, और कोई कंफ्यूजन तो नहीं? ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं फार्माकोकाइनेटिक्स में। जितने भी टर्म्स हैं फार्माकोकाइनेटिक्स, फार्माकोडायनेमिक्स, बायो अवेलेबिलिटी और हाफ लाइफ, ये सारे चीज़ों के बारे में अब हम पढ़ेंगे, ये नोट्स आ सकती हैं आपके एग्जाम में। ओके, फार्माकोकाइनेटिक्स क्या होता है? फार्माकोकाइनेटिक्स इज द स्टडी ऑफ एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एंड एक्सक्रीशन ऑफ द ड्रग। कल बताया था मैंने क्या होता है फार्माकोकाइनेटिक्स, व्हाट द टू द ड्रग, मतलब बॉडी क्या कर रही है उस ड्रग के साथ, जब वो उसके आपके बॉडी के अंदर गई तो क्या क्या करेगी, एक्शन करेगी, पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करेगी, फिर उसका मेटाबॉलिज्म होगा और फिर फाइनली लास्ट में एक्सक्रीशन होगा। ये सब कौन कर रहे हैं? द मूवमेंट ऑफ ड्रग इनटू विद एंड आउट ऑफ द बॉडी। वंस द ड्रग इज एडमिनिस्टर्ड इट इज एब्जॉर्ब एंटर्स द ब्लड, इट्स डिस्ट्रीब्यूशन टू द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी, रीचेस द साइट्स ऑफ द एक्शन एंड इज मेटाबोलाइज एंड एक्सक्रीटेड। जैसे एब्जॉर्ब होगी डिफरेंट पार्ट्स में जाएगी और फिर कहाँ पहुँचेगी,
जहाँ पे उसको एक्शन करना है, वो साइट जहाँ बाइंड होके वो एक्शन प्रोड्यूस करना है वहाँ पे पहुँचेगी और फिर फाइनली मेटाबोलाइज होगी, ब्रेक डाउन होगी सिंपल फॉर्म से या फिर एक्सक्रीट हो जाएगी। ऑल दिस प्रोसेस इन्वॉल्व पैसेज ऑफ द ड्रग मॉलिक्यूल्स वेरियस बैरियर्स लाइक इंटेस्टाइनल एपिथेलियम, सेल मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन एंड कैपिलरी बैरियर। ये सारे बैरियर्स के थ्रू उस ड्रग को जाना पड़ता है जिससे उसकी बायो अवेलेबिलिटी कम होती रहती है। बायो अवेलेबिलिटी होती है कि कितना अमाउंट ऑफ ड्रग फाइनली जाके सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचा है, वो होती है बायो अवेलेबिलिटी। कुछ ड्रग्स होती हैं अगर आप इंट्रावेनसली कोई ड्रग एडमिनिस्टर करो तो उसकी बायो अवेलेबिलिटी 100%, अगर आपने ओरली दी तो थोड़ी कम होगी क्योंकि उसको क्या होगा कि उसको बैरियर्स के थ्रू क्रॉस करना पड़ेगा, जैसे इंटेस्टाइनल एपिथेलियम है, सेल मेम्ब्रेन है, रेनल फिल्टरिंग है, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं उसकी वजह से जो प्रोसेस। ड्रग्स में भी ट्रांसपोर्टेड अक्रॉस द मेम्ब्रेन बाय पैसिव और एक्टिव ट्रांसपोर्ट। दो टाइप के ट्रांसपोर्ट होते हैं, पैसिव और एक्टिव। पैसिव होता है कि जो जो ड्रग मूव होती है मेम्ब्रेन के पास बिना मेम्ब्रेन के थ्रू, वो बिना एनर्जी के होती है कि होती है उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को दूसरी तरफ पहुंचाने के लिए एक मेम्ब्रेन के, जैसे इंटेस्टाइनल मेम्ब्रेन है, तो वहाँ पे अगर कोई ड्रग आई है तो वहाँ पे एनर्जी नहीं लगेगी, वो सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू वहाँ पे चला जाएगा, तो ये क्या होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट। अब कुछ कुछ ड्रग्स होती है जिनको एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू जाना पड़ता है, जिसमें एटीपी के प्रोटीन होता है उसमें सेल मेम्ब्रेन के बाहर, उसमें एटीपी का एक मॉलिक्यूल जाता है और फिर वो मॉलिक्यूल से बाइंड करके वो जो ड्रग होगी और फिर वो प्रोटीन जो होगा वो कम्प्लीटली राउंड सेल के अंदर उस ड्रग को भेज देगा, तो यहाँ पे एटीपी का रिक्वायरमेंट पड़ जाती है। मैं सोच रहा आपको वीडियो दिखा दूँ उसका कि कैसे एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, आप लोग खुद देख लीजिएगा, एक बार यूट्यूब पर जाइएगा और देख लीजिएगा कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ ड्रग कैसे होता है। तो उसमें आप देखोगे कि एक प्रोटीन होता है सेल मेम्ब्रेन के बाहर, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया से एटीपी का प्रोडक्शन होके एटीपी का मॉलिक्यूल जाता है, फिर वो प्रोटीन को पूरा 360 डिग्री रोटेट करता है। उस प्रोटीन से पहले जाके एक जो भी ड्रग होती है, जो भी प्रोटीन हम जो भी क्या कहते हैं मॉलिक्यूल हमें सेल के अंदर पहुंचाना है, वो बाइंड करता है और फिर वो 360 डिग्री वापस घूमता है अपने सेल की तरफ और फिर वहां पर वो रिलीज होता है। तो इट इज ट्रांसफर ऑफ ड्रग्स अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ऑफ द ड्रग्स अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। इधर थोड़ी टाइपिंग एरर हो गई है। इट इज द ट्रांसफर अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट क्या होता है कि कंसंट्रेशन ज़्यादा है और कहाँ पे कम। तो नॉर्मली क्या होता है कि हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन कोई भी चीज़ जाती है, पर अगर बाहर हायर कंसंट्रेशन है ड्रग का और आपको पहुँचाना है, सॉरी बाहर लोअर कंसंट्रेशन और अंदर हायर कंसंट्रेशन, और आपको उल्टा पहुँचाना है लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन पहुँचाना, क्या होगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा ड्रग का। इट इज़ कैरियड बाई स्पेसिफिक कैरियर प्रोटीन, जो बताता है एक कैरियर प्रोटीन होता है सेल्स के आउटर लेयर पर, वो कैरी करता है उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को और वापस सेल के अंदर पहुँचा। ओनली ड्रग्स रिलेटेड टू नेचुरल मेटाबोलाइट्स आर ट्रांसपोर्टेड बाई दिस प्रोसेस। ओके, जो नेचुरल मेटाबोलाइट्स होते हैं वही ट्रांसपोर्ट हो पाते हैं इस प्रोसेस के थ्रू। एग्जाम्पल क्या क्या होते हैं इनके, लिवर डोपा, आयरन, अमीनो एसिड। कोई आप सिंथेटिक ड्रग जो होती है, जैसे कोई सिंथेटिक मॉलिक्यूल है वो आप एक्टिव ट्रांसपोर्ट की जो सेल होता है, जो प्रोटीन बाइंड, जिस जो कैरियर प्रोटीन होता है वो सिर्फ उन्हीं मॉलिक्यूल्स को पहचानता है जो कि नेचुरल जो बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, तो उन्हीं चीज एक्टिव ट्रांसपोर्ट करा सकता है। तो वो कौन कौन से होते हैं, डोपामिन होता है, लिवर डोपा, आयरन, अमीन, पेनिसिलिन। ओके, दीज आर द ड्रग्स, दीज आर गिवन टुगेदर, द एक्सक्रीशन ऑफ पेनिसिलिन इज डिलेड बाय प्रोनोली। आपको अभी जानने की जरूरत नहीं है, सब बाद में जब हम स्पेसिफिक पेनिसिलिन के बारे में पढ़ेंगे तब बात करेंगे। अब आते हैं एब्जॉर्प्शन पे, ड्रग का एब्जॉर्प्शन कैसे होता है। ये क्या था, ट्रांसपोर्ट था, अभी हमने बात की इसकी ट्रांसपोर्ट की, ट्रांसपोर्ट कैसे हो रहा है, या तो एक्टिव के थ्रू हो रहा है और या तो पैसिव। पैसिव मीन्स कोई कोई एनर्जी रिक्वायरमेंट की जरूरत नहीं पड़ रही, और एक्टिव में क्या हो रहा है, एनर्जी रिक्वायरमेंट की जरूरत पड़ रही है किसको, कैरियर प्रोटीन को। वो कैरियर प्रोटीन से वो मॉलिक्यूल बाइंड करके सेल के अंदर जाएगा और ट्रांसपोर्ट होगा उस पर्टिकुलर ड्रग का जिसको हमें सेल के अंदर पहुंचाना। अब बात करते हैं एब्जॉर्प्शन की, इतना समझ में आ गया ना सबको।
ठीक है फिर आगे अब एब्जॉर्प्शन पे. एब्जॉर्प्शन इज डिफाइंड एज द पैसेज ऑफ ड्रग फ्रॉम द साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इनटू द सर्कुलेशन. फॉर अ ड्रग टू रीच इट्स साइट ऑफ एक्शन इट मस्ट पास थ्रू वेरियस मेम्ब्रेन डिपेंडिंग ऑन द रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. जैसे अभी बात हुई हमारी कि कौन से रूट के थ्रू दिया गया है उस पर डिपेंड करता है कि कितने पास होकर जाएगा और उसमें एक्टिव ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ेगी या पैसिव ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ेगी. एब्जॉर्प्शन अकर्स बाय वन ऑफ द प्रोसेस दैट इज पैसिव डिफ्यूजन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट. दस एक्सेप्ट फॉर आई वी रूट एब्जॉर्प्शन इज इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल. आई वी रूट को छोड़ के जो एब्जॉर्प्शन है सारे जितने भी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है सब में इम्पॉर्टेंट है क्योंकि लास्ट में आई वी में ही पहुँचाना है उसको. अगर आपने ट्रांस म्यूकोजल भी दिया है सब लिंगुअली दिया है तो यहाँ से कैपिलरीज के थ्रू एब्जॉर्ब होके वेसल्स हो जाएगा. आपने ओरली दिया है तो इंटेस्टाइन के थ्रू पैसिव डिफ्यूजन के थ्रू वेसल्स में जाएगा ब्लड में जाएगा लास्ट में ब्लड में ही पहुँच रहा है. तो आई वी रूट में एब्जॉर्प्शन की जरूरत नहीं क्योंकि वहाँ तो डायरेक्ट पहुँच गया जो भी ड्रग पहुँचनी थी. बाकी जितने भी रूट्स हैं वहाँ पे एब्जॉर्प्शन होता है किस किस थ्रू के किस मेथड से. पैसिव डिफ्यूजन ऑफ एन एक्टिव ट्रांसपोर्ट. पैसिव मीन्स कोई भी एनर्जी नहीं यूज हो रही. एक्टिव मीन्स एनर्जी यूज हो रही. सेवरल फैक्टर इन्फ्लुएंस द रेट ऑफ एक्सटेंट ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ अ ड्रग. जो फैक्टर्स होते हैं एब्जॉर्प्शन के वो अलग अलग चीज़ों पर डिपेंड करते हैं. तो पहला क्या है डिसइंटीग्रेशन एंड डिसोल्यूशन टाइम. ये क्या होता है द ड्रग टेकन ओरली शुड ब्रेक अप इनटू इंडिविजुअल पार्टिकल्स टू बी देन इट हैज टू डिसॉल्व इन द जीआई फ्लूइड्स. इन केस द ड्रग गिवन सबक्यूटेनियस द ड्रग मॉलिक्यूल्स हैव टू डिसॉल्व इन द टिश्यू फ्लूइड्स. लिक्विड्स आर एब्जॉर्ब फास्टर देन सॉलिड्स. तो ये डिपेंड करता है कि उस ड्रग पर्टिकुलर ड्रग का डिसइंटीग्रेशन टाइम क्या है वो कितनी देर में टूट रही है और कितनी डिसॉल्व हो रही है आपके जीआई सेक्रेशंस में या फिर जहां पे भी आपके इंसर्ट किए गए हैं. ने सब लिंगुअली भी दिया है तो कितनी जल्दी वो उसका डिसोल्यूशन टाइम हो कितनी जल्दी डिसॉल्व हो के आपके पूरे ब्लड में या फिर आपके माउथ से एब्जॉर्ब होकर ब्लड में जा रही है तो उस पर डिपेंड करता है. तो एक फैक्टर क्या होगा डिसइंटीग्रेशन और डिसोल्यूशन टाइम. अब जो सबक्यूटेनियस और आईएम भी दी गई है ड्रग तो उस पर भी डिपेंड करता है कि जो जो ड्रग दी गई है वो कितनी जल्दी डिसोल्यूट होके टिश्यू में और फिर कितनी जल्दी वहाँ जा रही है आपके सर्कुलेशन में जा रही है. डिले इन द डिसइंटीग्रेशन एंड डिसोल्यूशन रिजल्ट इन डिलेड एब्जॉर्प्शन. अगर किसी भी ड्रग का डिसइंटीग्रेशन और डिसोल्यूशन टाइम एब्जॉर्प्शन में डिले कॉज करेगा. सेकेंड फैक्टर है फॉर्मुलेशन. इनर्ट सब्सटेंसेस यूज विद ड्रग्स एज डाइल्यूएंट्स लाइक समटाइम्स इंटरफेयर विद द एब्जॉर्प्शन. कुछ ड्रग्स होती हैं जिनमें इनर्ट सब्सटेंस यूज किए जाते हैं. इनर्ट सब्सटेंस क्या होते हैं जो कि किसी भी चीज से रिएक्ट नहीं करते. एक सेकेंड मेरे को कहाँ थे हम फॉर्मुलेशन पे. तो इनर्ट सब्सटेंस क्या होता है जो कि केमिकली इनएक्टिव होते हैं वो किसी भी चीज़ से रिएक्ट नहीं किसी भी चीज़ से क्या नहीं करते रिएक्ट नहीं करते तो वो इनर्ट सब्सटेंस होते हैं. अगर वो कौन कौन से होते हैं स्टार्च हो गया या फिर लैक्टोज हो गया. तो अगर कुछ ड्रग्स होते हैं जिनमें ये यूज़ किया जिनमें ये सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं तो अगर उसका फॉर्मुलेशन क्या है उस पर्टिकुलर ड्रग का उस पर भी डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी एब्जॉर्ब होगी. तो अगर मान लीजिए इनर्ट सब्सटेंस यूज हो फिर वो इंटरफेयर करेगी एब्जॉर्प्शन में और फिर जो एब्जॉर्प्शन होगा वो होगा डिलेड. पार्टिकल साइज पर डिपेंड करता है कि जो ड्रग है उसका
पार्टिकल साइज कितना है. स्मॉल पार्टिकल साइज इज इंपॉर्टेंट फॉर बेटर एब्जॉर्प्शन. जितना छोटा साइज होगा उतना ज्यादा बेटर एब्जॉर्प्शन होगा. दैट्स लाइक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स एंड ग्रीवोसिल्विन एस्पिरिन एंड टॉलब्यूटामाइड आर वेल एब्जॉर्ब्ड व्हेन गिवन इन स्मॉल पार्टिकल्स. ये जितनी फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं जो उनको बना रही है उन पर डिपेंड करता है कि वो कितने फाइन पार्टिकल्स बना के उस ड्रग का दे रहे हैं. अगर जितने छोटे होंगे उतने जल्दी उन सबका एब्जॉर्प्शन होगा. तो जितने भी ये सारे एस्पिरिन हो गए टॉलब्यूटामाइन हो गए ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है क्योंकि ये स्मॉल पार्टिकल्स इनके जो पार्टिकल्स होते हैं वो स्मॉल होते हैं. चौथा फैक्टर होता है लिपिड सॉल्युबिलिटी. लिपिड सॉल्युबिलिटी मीन्स कि लिपिड सॉल्यूशन सॉल्युबल ड्रग्स जो होती है कि ये लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स है कि नहीं ना. कि कुछ लिपिड इनसॉल्युबल ड्रग्स होती है उनको हमें गैल्वेनिक करंट के थ्रू देना पड़ता है. पर अगर लिपिड सॉल्युबल ड्रग है तो वो जल्दी ब्लड में और फिर जल्दी आपके ब्लड में पहुंचेगी सेल्स के थ्रू पास और होकर चली जाएगी. क्योंकि हम लोग की सेल किससे बनी होती है फॉस्फोलिपिड्स. अगर लिपिड सॉल्युबल है तो आराम से सेल मेम्ब्रेन क्रॉस करके आपके सेल के अंदर जाके जो भी डिजायर्ड इफेक्ट है उसको ला सकते हैं. पीएच एंड आयोनाइजेशन. उस ड्रग की पीएच क्या है और आयोनाइजेशन क्या है. आयोनाइज ड्रग्स आर पुअरली एब्जॉर्ब वेल. अनआयोनाइज ड्रग्स आर लिपिड सॉल्युबल एंड आर वेल एब्जॉर्ब. आयोनाइज मतलब कि उस पर कोई चार्ज है कि नहीं. कोई ड्रग है उस पर किसी टाइप का चार्ज है पॉजिटिव या नेगेटिव तो वो पुअरली एब्जॉर्ब. अगर वो अनआयोनाइज रहेगी तो वो आराम से एब्जॉर्ब होगी क्योंकि वो लिपिड सॉल्युबल होती है. जितनी भी अनआयोनाइज ड्रग होती है वो लिपिड सॉल्युबल होती है. जो आयोनाइज ड्रग होती है वो लिपिड इनसॉल्युबल होती है. तो ये कोशिश की जाती है जो ड्रग बनाई जाए वो अनआयोनाइज हो और लिपिड सॉल्युबल हो. प्लस एसिडिक ड्रग्स रिमेन अनआयोनाइज इन एसिडिक मीडियम ऑफ द स्टमक एंड आर रैपिडली एब्जॉर्ब. एग्जाम्पल एस्पिरिन एंड बारबिट्यूरेट्स. जितनी भी अनआयोनाइज ड्रग होती हैं वो एसिड मीडियम में आराम से एब्जॉर्ब हो जाती हैं. और इस वजह से जैसे ये ड्रग्स हैं एस्पिरिन हो गए बारबिट्यूरेट्स हो गए ये आप ओरली पेशेंट को खिला सकते हो. से ये आपके स्टमक में एब्जॉर्ब हो जाएगी बिना डिसइंटीग्रेट हुए क्योंकि जो स्टमक के एसिड्स होंगे अगर कोई अनआयोनाइज ड्रग है उस पर एक्ट नहीं कर पाएंगे. बेसिक ड्रग्स आर अनआयोनाइज व्हेन दे आर रीच द अल्कलाइन मीडियम ऑफ द इंटेस्टाइन फ्रॉम वेयर दे आर रैपिडली एब्जॉर्ब. ये वो अनआयोनाइज होती हैं और वो अल्कलाइन मीडियम में जैसे पहुंचती हैं इंटेस्टाइन के. पहले एसिडिक मीडियम होता है स्टमक में वहां पे इसको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं होती है तो एसिड इससे रिएक्ट नहीं करेगा. फिर जब ये जाएगी इंटेस्टाइन में जब इसको अल्कलाइन मीडियम मिलेगा तो ये रैपिडली एब्जॉर्ब हो सकती है क्योंकि सिमिलर इसको वो मिल जाएगा सिमिलर एनवायरनमेंट मिलेगा. जैसे रैपिडली एब्जॉर्ब एग्जांपल पेथिडिन एंड एफ्रिडिन. स्ट्रॉन्ग एसिड्स एंड बेसिस आर हाईली आयनाइज एंड दे आर फॉर पुअरली एब्जॉर्ब. कोई भी स्ट्रॉन्ग ड्रग है जो कि स्ट्रॉन्गली एसिडिक स्ट्रॉन्गली बेसिक है ये हाईली आयनाइज होते हैं इस वजह से इनका एब्जॉर्प्शन पुअर होता है. एग्जाम्पल हेपेरिन एंड स्ट्रेप्टोमाइसिन. तो अभी तक क्या क्या फैक्टर्स हो गए जो कि एब्जॉर्प्शन को कर रहे थे. डिसइंटीग्रेशन और डिसोल्यूशन टाइम. ड्रग का फॉर्मुलेशन क्या है. ड्रग का पार्टिकल साइज क्या है. लिपिड सॉल्युबिलिटी कितनी है ड्रग की और उसका पीएच क्या है और आयनाइजेशन क्या है. पीएच ज़्यादा या पीएच बहुत ज़्यादा या पीएच बहुत ज़्यादा कम होगी तो वो पुअरली एब्जॉर्ब होगी और अगर वो अनआयनाइज है तो पीएच उसकी एक नॉर्मल रेंज में लाई करती है तो फिर वो नॉर्मली आयनाइज वो क्या कहते हैं आराम से एब्जॉर्ब होगी. छठा फैक्टर है एरिया ऑफ वेस्कुलरिटी एब्जॉर्प्शन सरफेस. लार्जर एरिया ऑफ द एब्जॉर्बिंग सरफेस and more the vascularity better is the absorption. Thus most of the small intestine. जितना larger surface area होगा उतना better absorption होगा. और small intestine में सबसे larger surface area के लिए क्यों. क्योंकि वहाँ क्या होता है microvilli. और villi क्या करते हैं आपका surface area बढ़ाते हैं. और surface area वहाँ पर बड़ा होता है इस वजह से वहाँ से drug जो होती है आराम से absorb हो सकती है. तो लार्जर सर्फेस एरिया एब्जॉर्बल द ड्रग एंड वेस्कुलरिटी बेटर फॉर द एब्जॉर्प्शन. वहाँ पे वेस्कुलरिटी भी होनी चाहिए मतलब वेसल्स के प्रेजेंस भी है तो वहाँ पे एब्जॉर्प्शन बेटर. गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मोटिलिटी. गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम इफ द गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम इज फास्टर द पैसेज ऑफ द ड्रग टू द इंटेस्टाइन इज क्विकर एंड हेंस एब्जॉर्प्शन इज फास्टर. जितना तेज गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम होगा उतनी जल्दी जो ड्रग होगी वो आपके इंटेस्टाइन में पहुंचेगी उतनी जल्दी एब्जॉर्प्शन होगा उतनी जल्दी आपके सिस्टम में
डिजायर्ड इफेक्ट प्रोड्यूस हो सकता है कि वो इंटेस्टाइन में कितनी तेज मूव करती है वो पर्टिकुलर ड्रग जो भी आपने दी है उसके गैस्ट्रिक मोटिलिटी क्या है. इंटेस्टाइनल मोटिलिटी, व्हेन द मोटिलिटी इज हाई इंक्रीज एज इन डायरिया ड्रग एब्जॉर्प्शन इज रिड्यूस. अगर आपकी गैस्ट्रिक इंटेस्टाइन हो गई, जैसे कोई अगर आपको ड्रग दी गई और उस वक्त आपको डायरिया हो रहा है तो उस वक्त तो ड्रग जो होगा एब्जॉर्प्शन नहीं होता है, क्योंकि क्या होगा कि डायरिया ज़्यादा देर वहाँ पे जो ड्रग है वो रुक नहीं पाएगी, वो एक्सक्रीटा के थ्रू बाहर निकल जाएगी. इस वजह से इंटेस्टाइनल मोटिलिटी जैसे जैसे इनसे ड्रग का एब्जॉर्प्शन कम होगा. एट्थ फैक्टर है प्रेजेंस ऑफ फूड. ड्रग्स में फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस विद फूड सच एज कॉम्प्लेक्स आर पुअरली एब्जॉर्ब, एग्जाम्पल टेट्रासाइक्लिन सिलेट कैल्शियम प्रेजेंट फूड सो एब्जॉर्प्शन. तो क्या होता है कि कुछ ड्रग्स होती हैं वो कॉम्प्लेक्स बना लेती हैं कुछ फूड के साथ मिलकर. तो कभी भी हम अगर टेट्रासाइक्लिन दे रहे हैं तो उसके साथ हम कैल्शियम नहीं दे सकते, क्योंकि कैल्शियम टेट्रासाइक्लिन से बाइंड करके उसका एब्जॉर्प्शन कम कर देते हैं. तो इस पर भी डिपेंड करता है कि प्रेजेंस ऑफ फूड, कोई भी पर्टिकुलर टाइप का फूड आप कौन सा ले रहे हो उस पर भी डिपेंड करेगा कि जो ड्रग आपने ली है उसका एब्जॉर्प्शन कैसा होगा, बेटर होगा या फिर खराब. नाइन्थ फैक्टर है मेटाबॉलिज्म. सम ड्रग्स में भी डिग्रेडेड इन द गट, एग्जाम्पल नाइट्रोग्लिसरिन एंड इंसुलिन. कुछ ड्रग्स होती है जो कि हम गट मतलब ओरली नहीं दे सकते, जैसे हमारे इंसुलिन हो गए, इनका मेटाबॉलिज्म हो जाता है गैस्ट्रिक जूसेज में, इस वजह से ये ड्रग्स नहीं देनी है, इनका एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा. टेंथ फैक्टर है डिजीज. द डिजीज ऑफ द गट लाइक माल एब्जॉर्प्शन एक क्लोरहाइड्रिया रिजल्ट्स इन रिड्यूस एब्जॉर्प्शन ऑफ द ड्रग्स. डिजीजेस की वजह से भी जो एब्जॉर्प्शन होता है ड्रग का नहीं हो पाता है, जैसे कोई माल एब्जॉर्प्शन डिजीज है कि ऐसी डिजीज हो रखी है कि जो फूड का या फिर कोई भी ड्रग है उसका आपका ढंग से एब्जॉर्प्शन नहीं हो पा रहा, या फिर एक्लोरोहाइड्रिया. एक्लोरोहाइड्रिया क्या होता है कि प्रोडक्शन कम होता है स्टमक में, उस वजह से भी रिड्यूस एब्जॉर्प्शन हो जाता है कुछ ड्रग्स का. तो ये सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करते हैं. क्या क्या? डिसइंटीग्रेशन एंड डिसोल्यूशन टाइम, फॉर्मुलेशन, ड्रग का पार्टिकल साइज, उसकी लिपिड सॉल्युबिलिटी, पीएच एंड आयनाइजेशन, एरिया एंड वैस्कुलरिटी ऑफ द एब्जॉर्बिंग सरफेस, मोटिलिटी, प्रेजेंस ऑफ फूड, मेटाबॉलिज्म एंड डिजीजेस. ओके, इतना हमने आज पढ़ लिया. अगली क्लास में हम फर्स्ट पास, मेटाबॉलिज्म, बायो अवेलेबिलिटी, बायो इक्विवेलेंस, इन सब के बारे में पढ़ेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक, इतना समझ में आया? किसी को कोई क्वेश्चंस? स्पेशल ड्रग डिलीवरी नहीं समझ में आया बेटा. स्पेशल ड्रग डिलीवरी आप अपनी एक बार बुक में देख लीजिएगा कि क्या लिखा है स्पेशल ड्रग डिलीवरी में. ये जो पीपीटीज हैं इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा भी दे रखा है. मुझे नहीं लगता कि आपके एग्जाम में स्पेशल ड्रग डिलीवरी सिस्टम पूछा जाएगा. बस ये है कि जो आपको नॉर्मल जितने ड्रग डिलीवरी सिस्टम है उतने पता होने चाहिए. ओके, इसके अलावा कोई क्वेश्चन? फार्माकोकाइनेटिक्स से रिलेटेड या फिर एब्जॉर्प्शन से रिलेटेड, एक्टिव ट्रांसपोर्ट या पैसिव ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड? आई गेस नहीं है कोई क्वेश्चंस. फिर हम कल, अब हमारी क्लास सीधे होगी ट्यूजडे को. ओके, वहां से हम स्टार्ट करेंगे आपका फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म. ओके.